अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं हुआ मुगल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल दी गार्डनिंग हब उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे जब आपके प्लांट के ऊपर कीड़ा लग जाता है तो कीड़ा लगने के बाद क्या प्रोसेस होता है प्लांट को बचाने का तो आए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं जी तो दोस्तों ये हमारे कुछ अंगूर के प्लांट्स हैं अंगूर के प्लांट्स के ऊपर कीड़ा लग गया था इनके ऊपर स्प्रे कर दी गई है लेकिन जो लीव इनके खराब हो गए हैं तो उनको उतारा जा रहा है तो आपको बताते हैं कि लीव्स जो है उनको आपने किस तरह उतारना है और ये प्लांट्स हमने अच्छे से सेट करके रख दिए हैं यानी ये प्लांट अब अच्छे से ग्रो करेंगे तो एक एक प्लांट पकड़ते जाते हैं और आपको बताते हैं कि आपने क्या प्रोसेस करना है अपने प्लांट्स के साथ तो ये आप देख सकते हैं इनके पत्तों के अंदर आपको होल नज़र आ रहे होंगे तो ये निशानी है ये कीड़ा लगने की तो कीड़ा तो अब ख़त्म हो गया लेकिन ये जो पत्ते अब डैमेज हो गए हैं इनको उतारा जा रहा है हाथ की मदद से भी आप उतार सकते हैं नहीं तो आप किसी कटर की मदद से इनको उतार सकते हैं तो एक एक करके इन लीव्स को उतार लें और जो हेल्दी ब्रांच है हेल्दी आपके लीव्स हैं उनको छोड़ दें तो इनशाला आपके प्लांट जो हैं वो अच्छे से ग्रो करते रहेंगे इनकी जो न्यू शूट निकलेगी वो अच्छे से ग्रो करेगी जी तो दोस्तों स्प्रे आपने कौन सी कर दी है स्प्रे आप कोई भी किसी भी किस्म की पेस्टिसाइड स्प्रे इनके ऊपर कर सकते हैं लेकिन आपने वो ज़्यादा क्वान्टिटी में नहीं करनी स्प्रे करने का भी एक तरीका होता है आपने अपने प्लांट के हिसाब से प्लांट की ग्रोथ के हिसाब से स्प्रे रेडी करनी होती है और उसको प्लांट के ऊपर स्प्रे करना होता है स्प्रे के ऊपर मेरी ऑलरेडी वीडियो मौजूद है जब वीडियो ख़त्म होगी तो इन वो वीडियो अटैच कर दी जाएगी तो वो वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि घर में आप किस तरह स्प्रे रेडी कर सकते हैं और हमने उनको किस तरह यूज़ करना है अपने प्लांट्स के ऊपर स्प्रे यूज़ करने के बाद एक हफ़्ते या दस दिन के बाद आपने अपने प्लांट्स को पकड़ते जाना है और उनकी जो डैमेज ब्रांचेज हैं जो डैमेज उनके लीव्स हैं वो उतारते जाएं और अपने प्लांट्स को न्यू जगह पे शिफ्ट कर दें पौधों की सफाई करने के बाद जो आपके पास ब्रांचेस बचे हैं, जो लीव्स आपके पास बचे हैं, उनको आपने वेस्ट नहीं करना उनकी आपने बना लेनी है जी खाद इनकी आप लीव कंपोस्ट बना सकते हैं जो कि पौधों के लिए बहुत ही अच्छी समझी जाती है तो ये लीव हम पीछे पाइल में फेंक देंगे और टाइम टू तो टाइम ये डिकम्पोज होते जाएंगे और हमारे पास लीव कम्पोस्ट बन के रेडी हो जाएगी उसको हम अपने प्लांट्स में यूज़ करेंगे तो प्लांट्स की ग्रोथ बहुत तेज़ी के साथ बढ़ती जाएगी लीव कंपोस्ट हमारे पास एक माह या चालीस दिन के अंदर बन के रेडी हो जाती है अगर आप उसको अच्छे से पानी देते रहें और उसे सूरज की धूप लगती रहे बरसात के मौसम में अक्सर प्लांट्स के ऊपर कीड़ा लग जाना कोई बड़ी बात नहीं होती लेकिन आपने घबराना नहीं है प्लांट्स के ऊपर स्प्रे करते जाएं तो इनशाला कीड़े आपके कुछ ही दिनों में ख़त्म हो जाएंगे कीड़े ख़त्म होने के बाद ये जो प्रोसेस आपको दिखाया जा रहा है ये प्रोसेस आपने लाज़मी करना है ताकि प्लांट जो है वो एक बार फ्रेश हो जाए उसकी जो डैमेज लीव्स हैं डैमेज ब्रांचेस हैं उनको आपने उतार देना है और प्लांट अपनी न्यू ग्रोथ स्टार्ट कर देगा तो न्यू ग्रोथ जो स्टार्ट करेगा तो इंशाल्लाह उसके ऊपर हेल्दी लीव्स एंड हेल्दी ब्रांचेस निकलेंगी अगर आपका कोई सवाल रह गया तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं इंशाल्लाह उसका भी आंसर आपको जल्द अज जल्द मिल जाएगा तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें तो इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ अपना ख्याल रखें अल्लाह हाफिज़